हेलो फ्रेंड्स, विद्या मेडिकल केयर चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं बेनाड्रिल कफ सिरप के बारे में। आज हम आपको बताएंगे कि इसका यूज क्या है, साइड इफ़ेक्ट क्या है इसका और इसका डोज क्या है। इसका मैन्युफैक्चरिंग डेट है 11/7/2023 और एक्सपायरी डेट है 10/7/2025 और इसका MRP 155 रुपये है और यह 150 ml का है और इसका कंटेंट्स है डाइफेनाड्रामाइन, हाइड्रोक्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड, सोडियम सिट्रेट, एथेनॉल। तो बात करते हैं हम इसको किन किन परिस्थितियों में यूज कर सकते हैं। इस सिरप को हम खांसी, सर्दी और गले में अगर खराश है तो इस सब प्रॉब्लम में हम इसको यूज कर सकते हैं। यह खांसी के लिए बहुत ही अच्छा सिरप है और इसको पीने के बाद पानी ना पिए। और अगर खांसी की वजह से सीने में दर्द है और सांस नहीं ले पा रहे हैं, सूखी खांसी आ रही है, तो इन सब प्रॉब्लम में भी हम इसको यूज कर सकते हैं। यह मेडिकल पे आपको मिल जाएगा। यह मार्केट में छोटा पैक भी आता है इसका। और बात करते हैं इसके डोज के बारे में। तो इसको चिल्ड्रेंस के लिए 6 ईयर बच्चों के लिए हम 2.5 ml और 12 ईयर्स के बच्चों के लिए हम 5 ml और एडल्ट के लिए 10 ml हम दे सकते हैं। और इस सिरप को डॉक्टर के एडवाइस से ज़रूर लें। और बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो इसको ओवरडोज लेने पर लूज मोशन और एलर्जी, ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट है। थैंक यू फ्रेंड्स।